अस्सलामुअलैकुम। मेरा नाम है काशिफ और आप देख रहे हैं इलेक्ट्रिक ऑनलाइन। अच्छा जनाब, अगर एक अनाड़ी बंदे के घर में भाई पंखा जो है ना वो चलते चलते ख़राब हो गया है, बंद हो गया है, तो भाई उसने अपने पंखे को कैसे ऑन करना है सारा मामला बताऊंगा। बगैर इलेक्ट्रिशियन को बनाए एक अनाड़ी बंदा जो होगा ना वो अपना पंखा ऑन कर लेगा। ठीक है, ये जो मैं आपको बताऊंगा स्टेप बाय स्टेप आपने करना है। इसके अलावा और कोई प्रॉब्लम नहीं होती, वरना जो प्रॉब्लम है वो यही होगी कि पंखा आपका जल गया है। और जले हुए पंखे को क्रॉस करने का तरीका भी बताया हुआ है, उसकी वीडियो भी डिस्क्रिप्शन में लगा दूंगा, जाके आपने देख लेनी है। अच्छा, सबसे पहला काम क्या करना है, ठीक है, अगर आपका छत वाला पंखा ऑफ हो गया तो भाई सबसे पहले आपने अपने घर में लगी हुई ये शीट को ओपन करना है। ठीक है, सबसे पहले आपने ऑन करके देखना है पंखा आपका नहीं चल रहा है। ठीक है, आपने क्या करना है, सबसे पहले इस शीट को ओपन करना है, जो कि मैं पहले कर लेता हूँ। जी तो जनाब, शीट को मैंने ओपन कर लिया है। पेज खोलने के बाद भाई आपने इस तरीके से निकाल लेनी है। तो जनाब सबसे पहला काम आपने इसका डिमर चेक करना है, क्योंकि तकरीबन 60 to 70% ये डिमर ही ख़राब होती हैं। ठीक है, हम एवं ही जो है ना वो ऊपर से पंखे को चेक करने लग जाते हैं, लेकिन ज़्यादा का प्रॉब्लम इस डिमर से होती है। तो फिर आपने क्या करना है, डिमर चेक करना है। डिमर कैसे चेक करना है, पंखे को डायरेक्ट करके देखना है। डायरेक्ट कैसे करना है, देखें पंखे की डिमर के अंदर से दो तारें निकल रही होंगी, ये आपको नज़र आ रहा है। देखें एक, ठीक है, जो कि बटन में जा रही होगी, और दूसरी ये देखें जनाब इस तरीके से कोई लाल वायर में लगी होगी, और इसके ऊपर टेपिंग होगी। मैंने टेपिंग खोली हुई है पहले से ही, आपने टेप खोल लेनी है। और उसके बाद ये देखें जनाब, ये वाली डिमर वाली वायर को यहाँ से उतार कर, जो होगी ना तार जो आपने पंखे वाली के साथ उतारी होगी, उसको आपने कहाँ टच करना है, ये देखें नंगी तार के जंपर के साथ टच करके देखना है। ये मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए जी, ये जो आपको नज़र आ रहा है, ये यहाँ से ये लंबी तार का जंपर है। ठीक है, ये देखें इसमें से किसी भी जगह आप ये जो पंखे वाली वायर है इसको टच करके देख सकते हैं। ये देखें भाई, अगर तो पंखा आपका चल पड़ा, जो कि ये पंखा नहीं चल रहा। ठीक है, बताता हूँ अभी इसका भी बताता हूँ कि भाई क्या प्रॉब्लम है। स्टेप बाय स्टेप हर चीज़ बताने का मकसद ही आपको ये है ताकि एक अनाड़ी बंदा जो है ना वो भाई चुटकियों में ठीक कर ले। देखें, अव्वल तो मैंने आपको बताया जैसे 60 to 70% ये डिमर का इशू होता है। ठीक है, जैसे ही आप इसको इस जंपर के साथ किसी भी, ये देखें कहीं भी जोड़ सकते हैं, इस जंपर में लगे हुए में देखें, यहाँ पर जोड़ लें, यहाँ पर जोड़ लें, यहाँ पर जोड़ लें, ये एक ही तार है। ठीक है, जैसे कि मैंने आपको बताया हुआ है अपने कोर्सेज़ में। भाई जिन्होंने नहीं देखे कोर्सेज़, लिंक लगा दूंगा उनका भी, वो भी देख सकते हैं आप। ठीक है, पूरे पूरे कोर्स डाले हुए हैं बिजली के काम के। अच्छा, तो भाई अब बात हो रही थी कि अगर यहाँ पर लगाने से ये चल जाता है पंखा आपका, ठीक है, फिर आपने क्या करना है, सिंपली डिमर ला के चेंज कर देना है। ठीक है, डिमर जैसे आपने खोला था वैसे ही करेंगे। ठीक है, जैसे कि ये वाली जो तार है ये डिमर के साथ आ जाएगी आपकी, ये देखें एक डिमर के साथ, और दूसरी वाली ये बटन के साथ लगी हुई है। और अगर बाय द वे रात का टाइम है लेकिन पंखा आपने ऑन करना है और फिलहाल डिमर का मूड नहीं है, तो भाई आपने क्या करना है, डिमर की एक तार तो देखिए, आपने जो एक तार लगी हुई थी रेड वाली वायर के साथ आपने को खोल ली, दूसरी वायर लगी होगी बटन के अंदर, ये देखें बटन के अंदर लगी हुई नज़र आ रही है। इसको आपने यहाँ से खोल कर, यानी कि टेस्टर के साथ इस तार को, डिमर वाली वायर को खोल लेना है। मैं खोलता हूँ पहले, ये देखें जनाब, इसको यहाँ से खोल कर सीधी सीधी ये वायर बटन के अंदर लगा देनी है पंखे की। उससे क्या होगा, आपका पंखा बटन के साथ हो जाएगा। डिमर फिर जब आप लाएंगे तो भाई टाइम निकाल के जब भी आप लाएं चेंज कर लीजिएगा। फिलहाल क्या होगा, आरजी आपका बटन के साथ हो जाएगा। ठीक हो गया, ये तब के लिए जब आपने भाई अर्जेंटली काम करना है। ठीक है, यानी कि ये देखें ये बटन के साथ ऑन ऑफ होगा। अच्छा जनाब, यहाँ तक समझ आ गई बात। अब इसको कर देते हैं हम सारा कनेक्शन डिमर के साथ करके जैसे ये था, क्योंकि यहाँ से प्रॉब्लम हमारी नहीं है। अब क्या प्रॉब्लम होगी, अब हमने जाना है जनाब पंखे के पास। पंखे के पास कैसे, अब आपको एक घोड़ी सीढ़ी वगैरह जो भी आपके पास है वो रख कर आपने पंखे की कॉली तक एक्सेस करनी है, कॉली तक पहुंचना है, वो जो आपको नज़र आ रही है। ठीक है, वहां तक मैं जाता हूँ। ठीक है, घोड़ी सीढ़ी वगैरह रख कर फिर बताता हूँ अगला स्टेप आपने क्या करना है। इंशाल्लाह ताला ये वीडियो आप देख लेंगे ना, पंखा आपका ऑफ नहीं रहेगा, ऑन हो जाएगा। अच्छा जनाब, कॉली के पास मैं बिल्कुल पहुंच चुका हूं। यहाँ पर आपको नज़र भी आ रही होगी, इसके ऊपर वाले हिस्से पे एक पेच लगा होता है। ठीक है, यहाँ पर आपने डबल पेचकस के साथ इसकी कॉली को ऊपर से खोल लेना है। ठीक है, वो मैं खोल लेता हूँ। ये आपने इस तरीके से इसको ओपन कर लेना है। ठीक है,
ये एक पेज लगा होता है, आपने थोड़ा सा जोर लगाएंगे तो ये ओपन हो जाएगा। तो ये मैं ज़रा ओपन करता हूँ। अच्छा जनाब, कॉली को मैंने यहाँ पर ओपन कर लिया है और अब आप देख सकते हैं यहाँ पर भाई कैपेसिटर की जो हालत है वो भाई बिल्कुल जो है ना वो फट चुका है। ठीक है, इसके अंदर से मसाला जो है ना होता है, इसके अंदर सिक्का होता है, वो निकल आया। ठीक हो गया। अभी मैं आपको निकाल के भी दिखाता हूँ ज़रा। यानी कि इस पंखे का कैपेसिटर ख़राब था, नीचे से डिमर वगैरह हमने जैसे कि चेक किया वो बिल्कुल ओके था। ठीक है, तो भाई यहाँ तक जब आप पहुँच जाएंगे ना तो भाई ये देखें इस तरीके से कुछ कैपेसिटर आपको फटा हुआ नज़र आएगा। अच्छा एक चीज़ और बता दूं, हो सकता है कि भाई आपका कैपेसिटर बज़ाहिर ठीक हो लेकिन अंदर से उसकी कैपेसिटी कम हो गई हो या अंदर से ख़राबी हो। ठीक है, आपने फिर भी एक दफ़ा कैपेसिटर को लाजमी चेक करना है। अगर नीचे वाले जो हिस्सा है उससे कंप्लीट आप चेक कर चुके हैं और उसके बाद भी नहीं चल रहा, फिर ऊपर जब आना है कोयली के पास तो फिर भी आपने एक नया कैपेसिटर ला के चेंज करके लाजमी से चेक करना है। ठीक है, क्योंकि उसके बाद सारा ऑप्शन यही रह जाता है। तो भाई अब मैं क्या करता हूँ, आपको पहले मैं यहाँ से कैपेसिटर ओपन करके दिखाता हूँ भाई इसकी हालत। उसके बाद ले आते हैं एक नया कैपेसिटर और फिर भाई इसके साथ नया वाला कैपेसिटर लगाते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। तो जनाब ये देखें जनाब इसकी हालत, अंदर से इसके सिक्का निकल आया और साइड से ये फट भी चुका है, यानी कि ये बिल्कुल ख़त्म हो गया। तो भाई अब नया कैपेसिटर लाते हैं। तो जनाब ये आ गया हमारा कैपेसिटर जो कि हमने अब लगाना है सीलिंग फैन के साथ। जैसा कि मैंने आपको दिखाया है भाई, वो पुराने वाले की हालत जो है ना वो बहुत ही ज़्यादा ख़राब थी, बल्कि पूरा का पूरा वो कैपेसिटर फट गया। ठीक है, अब ये उसी तरीके से लगाना है जैसे हमने इसको निकाला था। अच्छा एक चीज़ बता दूं भाई, कैपेसिटर की कोई भी प्लस माइनस नहीं होती, इसको ऐसे लगाएं या फिर ऐसे लगाएं कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ठीक है, इसमें मैंने एक बाकायदा वीडियो भी बनाई हुई है, वो भी अगर आप देखना चाहते हैं लिंक उसका डिस्क्रिप्शन में लगा दूंगा, जाके देख लीजिएगा। ठीक है, अब इसको लगाते हैं। तो जनाब लगाने का तरीक़ेकार बिल्कुल सेम है, जैसे आपने इसको उतारा था वैसे ही लगा देना है। ठीक है, अगर चेंजिंग भी हो जाती है तो कोई मसला नहीं, यानी कि ये आप कैपेसिटर को सीधा लगाएं या उल्टा लगाएं इससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, जो कि मैं आपको पहले ही बता चुका हूं। तो जनाब अब इसको यहां पर फिट करते हैं और जनाब इसको चेक करते हैं। तो जनाब कैपेसिटर को फिट करने के बाद ये वाला जो कॉली वाला नट है इसको अच्छे तरीके से आपने टाइट कर लेना है। ठीक हो गया। अच्छा जनाब ये सब काम हो गया कंप्लीट। तो जनाब आप इसको बिस्मिल्लाह पढ़ के ऑन करते हैं और देखते हैं कि जनाब क्या सूरत हाल है। यहां से मैं इसका ये वाला बटन प्रेस करूंगा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो जनाब ये लें जनाब, बिल्कुल हमारा जो काम है पंखे का जो खराबी थी स्टेप बाय स्टेप देखे हमने चले हैं और आखिरकार हमने इससे जो खराबी थी उसको ट्रेस कर लिया। तो जनाब एक अनाड़ी बंदा अगर है ना तो वो अपने घर के ऊपर देखें बगैर इलेक्ट्रिशियन को बुलाई इंशाल्लाह ताला अगर ये वीडियो को कंप्लीट देख लेता है तो वो अपना फैन को, अपने पंखे को बिल्कुल ठीक कर सकता है। मुझे उम्मीद है आज की वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी होगी। एक एक चीज़ मैंने स्टेप बाय स्टेप बता दी है। तो भाई वीडियो अगर अच्छी लगी, समझ में आ गई तो भाई लाइक जरूर कीजिएगा। चैनल पर अगर फर्स्ट टाइम आए ना तो भाई सब्सक्राइब किए बगैर इस चैनल से बिल्कुल नहीं जाना, सब्सक्राइब लाजमी से बनता है। मिलते हैं इंशाल्लाह ताला इसी तरह किसी नई वीडियो नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज।